भाई वो गाड़ी में बेस ट्यूब लगाने जा रहे हैं, तो जो बिना बेस ट्यूब की आवाज़ सुना देता है आपको। गाड़ी ऊपर लगा दो सीधी। हाँ और भी सामान है, बड़ी गाड़ी बहुत सारी है। बैटरी में तो फर्क पड़ रहा है जब 2-3 एम्प लगे। हाँ ज़्यादा एम उसी में फिटेड है। 1 एम्प में कोई फर्क नहीं पड़ता। अब लगा दो तुम एक बैटरी में 4 एम्प में तो फर्क पड़ता है बैटरी पे। अलग से बैटरी लगवाते होंगे फिर वो। हाँ ये बंद कर दियो, देखता हूँ बंद कर देखिए, तो सामान निकाल ले। इसकी पार्सल ट्रे मिलेगी ईटीओस की, सीएनजी वाली नहीं। नॉर्मल पास कितनी है? गाड़ी बस गई अभी 3-4 दिन हो गया ना, तो खाना में साफ सुफ करता था। पास उतरवा दे। अपने पीछे अपने पीछे। अरे यार तू कर दिया यार। लो भाई यार तुम लगा लो, मेरा क्या है देंगे। इधर से बड़ा गेट खोल के बनेगी। ये किस लिए भाई? क्या चीज़ है? फ्यूज अच्छा सही रहता है। आप बोलोगे तो हटा देंगे। ना भाई, लगा फ्यूज तो जरूरी है।
बैटरी जोड़ दी, ठीक है। इसका क्या साइलेंट मशीन है अर्थिंग देने के लिए ना। मेरे साथ ही चलेगा। मेरे मामा ने कह दिया तो मेरे यहाँ पर फ्री करके पेंट करवा। 18 इंची ब्रांड लिखा है के अंदर देखियो। नहीं, मैग्नेट पे लिखा ही है ना, नाम होना चाहिए यार मेरे ख्याल से तो। रखा ही है बड़ा वाला। बाहर तो लिखा है पर मैग्नेट पे भी लिखा होता है ना। अब तो एक साइड में सेट करेगा, बीच में सेट करेगा। बीच में ही रहेगा फिर ये है ना, बीच में इसी का आएगा ना, आगे पीछे कैसे होगा। सामान देखने थोड़ा बहुत ना हो सामान वो तो फिर हटा देंगे ना। ना उतना भाई कभी मुझे निकालना है ऐसे ही निकाल दूंगा ना, जिसमें जो सा लग रहा है। टेप मार देना बस, इस वाली तार में और इस वाली तार में। निकालने के बाद हाँ, काली वाली में मत मारना पहले, सबको ही मार दो। सबको मार दो, अच्छी बात। टेप इसके अंदर ही रखना पड़ेगा। आराम से बंद कर देना पहले कि लग रही हो, नहीं लग रही ना। वीडियो पेन ड्राइव से चल रही है। Everybody talk about me, got problems. So do we do it fast, gonna be straight up like college. I'm being real about it, and I'ma grow with my music. भाई डलवा लिया है स्पीकर, आवाज सुनना। खतरनाक बेस आ रहा है, डीप बेस है, पूरे शीशे हिल रहे हैं, मजा आ गया। ट्राई कर सकते हो बेस प्रो का बेस 10 इंची।